B20 क्रिकेट चल रहा है, ये भी अलग ही मजा। माय गाइस, हमारा एक बच्चा अलग से यहाँ पे स्विंग कर रहा है, अकेले। तो हमने अपने 2 शैतान बच्चों को कर दिया यहाँ पे बंद। ये दोनों बच्चे मुझसे भी ज़्यादा शैतान है। हेलो होप यू आर हेल्दी। आज मैं आया हूँ आपको एम्बियंस मॉल में लेके, एम्बियंस मॉल ऑफ बसंतपुर। तो बसंतपुर में आया हूँ और यहाँ पे मैं हूँ प्ले जोन में। ओके यार, बच्चों के लिए ये सब भी, बाकी हम सब भी खेल रहे हैं और इट्स अमेजिंग, मज़ा आ रहा है टू एंड तक। आई विल शो यू सम ऑफ दी गेम्स है, कुछ यहाँ पे फन राइड्स हैं, वो भी दिखाता हूँ। तो देखो एंड एंजॉय हियर विद मी गाइस, एंजॉय हियर विद मी। सो गाइस, ये B20 क्रिकेट, ये मैंने आपको अपना भी दिखाया था। अभी ये देख लो हाउ इट लुक्स लाइक। मौसम जैकपॉट यहाँ पे हिट करना है, ये हिट किया। फिर विनी एंड वीरा दे आर प्लेइंग द गेम। डील और नो डील इज ऑल्सो अ गेम है। रिंग टॉस, या खेलने का समय निकालना पड़ेगा। दिस इज द कैन स्मैश गेम। बॉल इन द बकेट, कुंफू पांडा, डोचो मोचो। ऐसा कुछ गेम है। सुपर बाइक गेम्स, कार ब्लास्ट, कार रेसिंग। Count down, quick goes multi chips. This tour drive game. So Clown the Clown bonus 500 tickets. बहुत सारे गेम यहाँ पे इनमें से लाइक ऑसम गेम्स। अमित भी खेल रहा है इतने सारे गेम्स। Whack a win. Burger Clown. So guys, ये मल्टी टाइप्स ऑफ गेम्स हैं यहाँ पे यार। मज़े से जो भी आएगा खेल के ही जाएगा। गेम ऑफ जुरासिक पार्क, समवन इज प्लेइंग इनसाइड। बाहर खड़े देख लेते हैं। तो हमारे मिनी ड्राइवर्स So this is how we play this game. एक शॉट और देख लेते हैं, इसके बाद चलते हैं आगे। क्या की वो सब मित्रों, ओवरऑल यार यहाँ पे मज़ा तो बहुत आ रहा है। गेम भी बहुत सारे अच्छे गेम्स हैं एंड पीछे भी बच्चों के लिए मज़ा तो आ रहा है। देखते हैं कब तक निकलते हैं यहाँ से। होप आपको मज़ा आ रहा होगा। तो एक आधे गेम दोबारा खेलते हैं और दूसरा चलते हैं। तो मित्रों, कर दिया हमने एक और चैलेंज एक्सेप्ट, बॉल इन द बकेट। सो जेजी इज़ गोइंग फॉर दैट चैलेंज। तो जेजी बता दो क्या करना है आपको। वी नीड टू पुट 2 बॉल आउट ऑफ 3 और अगर हम कर देते हैं तो हमें दिखा दीजिए पीछे के बार। ये करना है। आज मैं ये सारे टेडीज खत्म कर दूंगा। कम ऑन, यस यू कैन डू इट। ये बकेट में चला गया नीचे वाली। आज मैं सारे टेडीज खत्म कर दूंगा। It is also trying. Yes, it's balloon. So we are going for the fun swing now, and fun swing में हमारी पूरी टीम बैठ चुकी है, but
मैं नहीं जा रहा बिकॉज मुझे डर लगता है। नहीं यार इतना भी डर नहीं लगता, बट वो जा रहे हैं तो मुझे यार शूट करना था तो सो गाइज अमित इज़ ऑन दिस साइड। उसको पता नहीं क्यों वहाँ से उठा के इस वाली जगह पे बिठा दिया, बट जो भी है जैसा भी है आई थिंक इट्स कूल। हमारा एक बच्चा अलग से यहाँ पे स्विंग कर रहा है, अकेले अकेले, ऑल अलोन। ये शेर की तरह चिंगारता हुआ बच्चा जो मतलब जी। हाउ वाज द एक्सपीरियंस? ऑसम एक्सपीरियंस, और हमें लगता है शायद हम दोबारा भी करना चाहेंगे। इसका मतलब सबको मजा आया, अमित को ज़्यादा मजा आया क्योंकि अकेला था। तो हमने अपने 2 शैतान बच्चों को कर दिए यहाँ पे बंद। ये दोनों बच्चे मुझसे भी ज़्यादा शैतान है, तो यार ये तो निकल गए ये तो कैसे। क्रेजी बॉल शॉप।